Neha, Aarti and Divya, and they are going to take very special care of. Mr. Nishikant Dubey is there with us, and the credit goes to the Prime Minister who has successfully inaugurated this airport. And today we are here to go for the first flight, and I can assure you that it's going to be a beautiful flight. आज तो हम लोग को बहुत सारा सबसे मुख्य आदमी यही है. Several other times, and with me in the crew is Shreya, Neha, Aarti and Divya, and they are going to take very special care of. Mr. Nishikant Dubey is there with us, and the credit goes to the Prime Minister who has successfully inaugurated this airport. And today we are here to go for the first flight, and I can assure you that it's going to be a beautiful flight, and with very experienced hands. So I'm sure the time to destination will be approximately about 1 hour 35 minutes and distance of approximately 900 kilometers. एक बार फिर से आप सभी यात्रियों का इंडिगो की सेवा 6191 और विशेष रूप से हमारे सभी मित्र, और आज के इस यात्रा में हमारे साथ बहुत सारे वरिष्ठ व्यक्ति और सांसद और कई सारे मित्र हैं. मैं विशेष तौर से देश के प्रधानमंत्री और गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे जी का आभार व्यक्त करना चाहूंगा कि ये उनके प्रयास से पिछले 5 वर्ष में, और ये शुरुआत तब हुई जब निशिकांत दुबे साहब ने इसकी योजना मनोहर पारिकर, स्वर्गीय मनोहर पारिकर जब देश के वो डिफेंस मिनिस्टर थे और माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में अपने कार्यकाल में इस हवाई अड्डे की स्वीकृति दिलाई, भारत सरकार से पैसा दिया, और ये सच्चाई है कि देश के करोड़ों श्रद्धालुओं के लिए आज ये पहला इंडिगो का फ्लाइट देवघर जा रहा है. मेरे लिए सहयोग और विश्वास है कि इंडिगो की पूरी टीम, जो अपने आप में एक सुप्रशिक्षित और अच्छी सेवाएं देते हैं, उनके साथ आपके कप्तान के रूप में मुझे जाने का अवसर प्राप्त हो रहा है. तो फिर से एक बार कैप्टन आशुतोष की तरफ से और इंडिगो की टीम की तरफ से और अपने सभी सांसद मित्रों को और सभी पत्रकारों को, और जो आज श्रद्धालु या जिसके इस यात्रा में है, आप सबका विशेष रूप से अभिनंदन. हमें समय से रवाना होना है, इसलिए दरवाजा बंद करना होगा, और आप सबका विशेष रूप से अभिनंदन. धन्यवाद. बोल आज तो हम लोग को बहुत सारा सबसे मुख्य आदमी यही है. सबसे मुख्य आदमी यही है.